जब माता खुद भूखे जानवरों को भोजन खिलाने आए तो समझ लो सच्ची भक्ति क्या होती है। एक दिन पार्वती माता धरती पर आईं। उन्होंने देखा कि कई जानवर भूखे प्यासे भटक रहे हैं। माता पार्वती का हृदय दया से भर गया। उन्होंने अपने हाथों से गायों, बकरियों और पक्षियों को घास और चारा खिलाया। जानवर भी प्रेम से माता के चरणों में झुक गए। तभी वहां एक दिव्य प्रकाश फैला और सूखी धरती हरी भरी हो गई। माता ने कहा, जो जीवों से प्रेम करता है वही मेरा सच्चा भक्त है। ऐसी ही भक्ति भरी कहानियों के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।